इधर आ जाओ। क्या हुआ? अरे मालिक, ये मछली भूखी मेरी बहुत है। अच्छा, इनको भंडारा करा दो मालिक। किसको? ये मछली को। मछलियों का भंडारा? अरे बिल्कुल बाबूजी, मछली को दाना नहीं खिलाओगे ये कैसे जिएंगे? दिखाओ कैसा भंडारा है। अरे मालिक, इतना बढ़िया भंडारा कहाँ मिलेगा, देख लो बाबूजी। मछलियों का भंडारा? मछलियों का भंडारा चारा है बाबू। चारा है? बिल्कुल बाबूजी। तो कितने रुपए का है मछली? ये एक दोना 20 रुपया का है बाबू। अरे बाबू, बहुत महंगा कर रखा है। मालिक देखते गेर क्या रेट है, आटा क्या रेट है बाबू। यही आप कहोगे तो फिर कैसे मेरा धंधा चलेगा बाबू? अच्छा जी। तो खिलाओ, 5 दोने डाल दो मछलियों को, पेट भर जाएगा मछलियों का। अरे बहुत मछलियाँ बाबू जी है। अच्छा, खिलाओ खिलाओ। 1 2 3 4 5 हो गए बाबू। कितने रुपए हो गए अब? अरे बाबूजी, अब तो आप ही जोड़ लो। 5 के 100 रुपए हो गए। 100 रुपया हो गया। तो ये बाबूजी मछली देख लो, फोटो ले लो, ये देखो। अच्छा, ये देखो, अरे हाँ मछलियाँ हैं। देख लो बाबूजी। तो कितने और कितने बच रहे हैं? अब बाबूजी बची है इसमें 1 2 3 4 5 है बची बाबू। सारे डाल दो, ये भी डाल दो। अरे बाबूजी बहुत पुण्य होगी। जय गंगा मैया। पुण्य तो मिलेगा कि नहीं मिलेगा? अरे बाबूजी, इतने पुण्य करोगे गंगा मैया जरूर देगी तुम्हें। अच्छा, बिल्कुल देगी। देखो कितनी मछली आ रही मेरी। इनको मैं सेवा करते हैं। अच्छा, पालते हैं इनको? बिल्कुल बाबूजी। सेवा करते हो? बिल्कुल बाबूजी। देखो तुम तो खा लो इसमें से। अरे बाबूजी, ये मछली का दाना मैं कैसे खा लूंगी? तो तुम मुझे रोटी खिला दो। तो तुम भंडारा कराते हो, तुम नहीं खाओगे इसको? अरे बाबूजी, ये तो मछली का चारा है, मैं भी खा लूं? अरे बाबूजी ऐसे कहोगे? अच्छा, तुम क्या खाते हो? तो मैं तो रोटी खाते हैं बाबूजी। कितनी? अरे 4 रोटी 5 रोटी से नीचे क्या खाते हैं? 4-5 रोटी चाहिए? 5 रोटी बिल्कुल खाते हैं। तो चलो डाल दो, ये भी डाल दो। अब तो मछलियाँ भूखी नहीं रही। अरे अब क्या रहेगी? ये देखो बाबूजी, वो देखो। अरे हाँ, मछलियाँ तो है। बहुत मेरी मछलियाँ हैं इसमें। आप खुश हो गए कि नहीं हुए? अरे बाबूजी बहुत खुश हैं, मेरी मछलियाँ भी खुश हैं। अच्छा, मछलियाँ भी खुश हैं। आशीर्वाद देंगी मछलियाँ मेरी। अच्छा, जय गंगा मैया की। जय गंगा मैया हो, भलो करे मालिक। गरीब गुनी रोज हमें रोज मछली को खिलाए चारा। अच्छा, अरे मालिक, ये कहाँ जाएंगी? ये कहाँ इनकी कौन सेवा करेगा? बिल्कुल। बगैर मेरे कौन सेवा कर पाएगा? तो ये खुद ही बना के लाते हो अपने आप? मालिक अपने आप बनाते हैं, अपने आप भाई में बेचते हैं। अच्छा।